हेलो गाइस, कैसे आप लोग। अभी आप देख सकते हैं हमने हमारे सारे कबूतर खोल डाले और दाना पानी भी डाल डाले। और ये 3 हमारे घर के पट्टे माशाल्लाह देखो कितने बड़े हो गए। ये 2 मकवे का और ये कलदुम्मे का। और सारे अभी अंडे पे बैठे। ये जोड़ी भी अंडे पे बैठी है और ये तो ऊपर ही बैठी है। और ये वाली जो मादी है इसने भी अंडे दी थी, वो दोनों बच्चे हैच हो गए। देखो कितने मस्त लग रहे। दुआ करो इन लोग भी इसके तरह इतने बड़े हो जाए। और ये जोड़ा भी यहाँ पर बैठा है अंडे पे। और लाइक और सब्सक्राइब करके जाना। थैंक यू।